एक छोटी सी रंगीन बस्ती थी जहां हर सुबह सूरज के साथ लोग अपना दिन शुरू करते थे। छोटे छोटे घर, गलियों के किनारे लगे हुए पेड़ और हर तरफ बच्चों के खेलने की आवाज, सब कुछ बहुत प्यारा लगता था। मगर आज का दिन कुछ अलग था। सुबह से ही आसमान पर काले बादल छा गए थे। हवा हल्की ठंडी थी, पत्तों की खुशबू हवा में घुल गई थी। बच्चे खिड़कियों से आसमान की ओर देखकर मुस्कुराने लगे। उन्हें लग रहा था आज तो बारिश जरूर आएगी। कुछ ही देर में हवा तेज होने लगी, बिजली चमकी और फिर बारिश आई। बारिश आई चम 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 चम। बारिश आई चम चम चम, लेकर छतरी निकले हम। पैर फिसला गिर गए हम, नीचे छतरी ऊपर हम। चम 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 चम। छोटे छोटे पानी पे खेलेंगे हम फुहारे। आओ सब मिलकर खेले बारिश के प्यारे नजारे। बारिश आई चम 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 चम। हे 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 चम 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 चम। छोटे छोटे पानी पे खेलेंगे हम फुहारे। आओ सब मिलकर खेले बारिश के प्यारे नजारे। बारिश आई चम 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 चम। हे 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 चम चम चम। गलियों के कोनों में पानी भरने लगा। पहले हल्की फुहार, फिर तेज बूंदें, जैसे आसमान ने अपने सारे मोती जमीन पर बिखेर दिए हों। घर घर में बच्चे खुशी से चिल्लाने लगे, बारिश आई, बारिश आई। रोहन ने तुरंत अपनी लाल छतरी उठाई, मीना ने पीली, चिंटू ने नीली और सब दौड़कर बाहर निकल गए। उनके चेहरों पर खुशी की चमक थी। सड़क पर पानी के छोटे छोटे तालाब बन गए थे। बच्चे उनमें छप छप करने लगे। रोहन ने कहा, मैं सबसे बड़ा पानी का गड्ढा ढूंढता हूँ। वह दौड़ता गया, एक बड़ा सा गड्ढा देखा और सीधा कूद गया, लेकिन उसके पैर फिसले और धप से गिर गया। सब बच्चे जोर जोर से हंसने लगे। रोहन, नीचे छतरी, ऊपर तुम। रोहन भी हंसकर बोला, बारिश में गिरना भी मजेदार है। थोड़ी देर बाद मीना ने मिट्टी से एक छोटी सी नाली बनानी शुरू की। उसमें बारिश का पानी बहने लगा। उसने कागज की नाव बनाई और पानी में छोड़ दी। सब बच्चे उसके आसपास आ गए। नाव धीरे धीरे पानी के साथ तैरती गई। जब वह एक छोटे पत्थर से टकराकर पलट गई, सब फिर से हंस पड़े। तभी एक छोटी सी गुड़िया अपनी छतरी के नीचे खड़ी थी। उसने सोचा वह भी कूदेगी, लेकिन जैसे ही वह आगे बढ़ी, उसका जूता पानी में अटक गया। उसने कोशिश की निकालने की, लेकिन जूता तो पानी के साथ बह गया। सब हंसने लगे और मीना बोली, चलो, जूता भी नाव बन गया। बारिश अब और तेज हो गई। पेड़ों के नीचे पानी की मोटी मोटी बूंदें टपक रही थीं। कुत्ता टोमू दौड़ता हुआ आया और सीधा पानी में कूद गया। पानी उछलकर सबके कपड़ों पर आ गया। बच्चे जोर से चिल्लाए, अरे अरे, टोमू ने तो सबको गीला कर दिया। टोमू खुशी से पूंछ हिलाता हुआ भाग गया। कुछ देर में सबने देखा कि एक छोटी सी मछली सड़क के पानी में तैर रही है। लगता था किसी तालाब से बहकर आई हो। बच्चों ने उसे धीरे से एक बाल्टी में डाला और बोले, चलो इसे वापस घर छोड़ आते हैं। सब मिलकर उस मछली को पास के छोटे तालाब में छोड़ आए। बारिश के बीच सबने एक दूसरे पर पानी छींटा, मिट्टी के गोल गोल केक बनाए और उन्हें बारिश के लड्डू कहा। थोड़ी देर बाद ठंड बढ़ने लगी। बच्चे गीले कपड़ों में थोड़े कांपने लगे। रोहन ने कहा, चलो अब घर चलते हैं, मम्मी पकौड़े बना रही होंगी। सब दौड़कर घर पहुंचे। अंदर मम्मी ने उन्हें गरम गरम तौलिए दिए और किचन से पकौड़ों की खुशबू आ रही थी। पकौड़े, चाय और बारिश, क्या कमाल का संगम था। खाना खाने के बाद सब खिड़की के पास बैठ गए। बारिश अब धीमी हो गई थी। घर के बाहर पानी के छोटे छोटे तालाब चमक रहे थे। एक चिड़िया पानी में अपने पंख धो रही थी। सबने चुपचाप देखा और फिर एक साथ बोले, कितना सुंदर दिन है। थोड़ी देर में सूरज निकला और आसमान में एक सुंदर इंद्रधनुष दिखाई दिया। लाल, पीला, हरा, नीला, हर रंग चमक रहा था। बच्चे खुशी से चिल्लाए, सतरंगी पुल। सब भागकर छत पर गए और इंद्रधनुष को देखते रहे। रोहन ने कहा, लगता है इंद्रधनुष के नीचे सोना छुपा है। मीना बोली, चलो ढूंढते हैं। सब हंसते हुए छत के कोने में दौड़ने लगे, जैसे सच में इंद्रधनुष पकड़ लेंगे। बारिश के बाद हवा में ठंडक थी, मिट्टी की खुशबू थी और दिल में खुशी।
बच्चे फिर से गलियों में खेलने लगे। मिट्टी के गुड़िया और कागज की नावें बनाते रहे। हर कोई अपनी कहानी सुना रहा था। मैं गिर गया था, मेरा जूता बह गया, मैंने नाव बनाई थी। शाम होने लगी, आसमान नारंगी हो गया, बारिश रुक चुकी थी, लेकिन सबके चेहरे अब भी मुस्कान से भरे थे। बच्चों ने एक दूसरे को अलविदा कहा और घर लौट गए।